नमस्कार दोस्तों, मैं एपी पांडे, एस्ट्रोलॉजिस्ट एंड मैथोलॉजिस्ट। एपी पांडे की पाठशाला में आप सभी मित्रों का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आज पाठशाला में हम बताएंगे छींक के विषय में। कौन सी छींक शुभ होती है और कौन सी छींक अशुभ होती है, किस समय की छींक कैसी होती है, कौन सा कार्य करते समय छींक आ जाए तो शुभ है, कौन सा कार्य करते समय छींक 2 बार आए तो आज हम इसी विषय पे चर्चा करने वाले हैं। छींकना शकुन शास्त्र में इसे लेकर शुभ और अशुभ संकेत बताए गए हैं। कई बार यह छींक शुभ संकेत देती है तो कई बार अशुभ संकेत देती है दोस्तों। वहीं अगर किसी ने 2 बार छींक दिया है तो यह शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं कि छींक का आना किस समय पर शुभ है या कब अशुभ है। लास्ट तक वीडियो देखें और जो मित्र चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन बटन अवश्य दबा दें दोस्तों, और वीडियो को शेयर कर दें। अब मैं आ रहा हूं विषय पर। दोस्तों शकुन शास्त्र में ऐसा कहा जाता है कि यात्रा आरंभ करते वक्त या नए व्यापार की शुरुआत करते समय अथवा किसी वस्तु को खरीदते समय, जब कोई नई वस्तु हम खरीदते हैं उस समय छींक अशुभ संकेत देती है दोस्तों। लेकिन एक साथ 2 छींक शुभ फल देती है। छींक विचार शकुन शास्त्र का एक महत्वपूर्ण अंग है। छींक का आना यूं तो एक शारीरिक प्रक्रिया है, हर किसी को कभी भी आ जाती है, लेकिन शकुन शास्त्रियों ने बनते हुए कार्यों में समय, जब कार्य कोई बन रहा है उस समय छींक आने पर छींक को अशुभ घोषित किया है दोस्तों। यदि कोई वस्तु खोजने के लिए निकलते हैं और उसी समय छींक हो तो इसका अर्थ खोजना बेकार है, कार्य सिद्ध नहीं होगा। उस वस्तु को मिलना समझना ही नहीं चाहिए। दवा लेते समय छींक आने को शुभ कहा गया है, क्योंकि यह छींक शीघ्र रोगनाशक सूचक होती है। छींक शुभ अशुभ का परिचायक है। छींक शुभ और अशुभ फल की बारे में हमें अवगत करा देती है। इस प्रकार से हम जान सकते हैं कि हमारा काम शुभ होगा या नहीं। अब दोस्तों पहले मैं जानवरों के विषय में बता दूं कि जानवर अगर छींकें तो कौन सा जानवर छींकना और किस समय का छींकना शुभ होता है और कब का अशुभ होता है। बिल्ली का छींकना दोस्तों बहुत अशुभ माना गया है। गौ की छींक संकट का संकेत है, हमें संकेत देती है तथा सर्दी जुकाम एलर्जी न होने पर महत्वपूर्ण कार्य पर जाते समय अपनी स्वयं की छींक को शकुन शास्त्रियों ने महाअशुभ कहा है। महाअशुभ अपनी स्वयं की छींक। दोस्तों गृह प्रवेश, पूजा पाठ, अनुष्ठान के आरंभ होते समय छींक आना या छींक की आवाज सुनाई दे तो उसे भी अशुभ समझना चाहिए। दोस्तों ये छींकें, वैसे तो सर्दी जुकाम नहीं हो, कोई बनावटी छींक नहीं छींक रहा है, यदि हमारे जाते समय कहीं हम जा रहे हैं उस समय एक छींक आ जाए तो महाअशुभ होता है दोस्तों। हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि छींक पीठ की कुशल उचारे, बाई कारज सबे समारे, असम्मुख छींक लड़ाई भाखे, छींक दाहिने द्रव्य विनाशे। ऊंची छींक कहे जयकारी, नीची छींक होय भयकारी,
अपनी छींक महा दुखदाई, ऐसे छींक बिचारे भाई। अर्थात इसका अर्थ बता दूं कि चलते समय सामने की छींक प्राणघातक होती है। कुछ विद्वानों के अनुसार चलते समय यदि अपने सामने की ओर कोई व्यक्ति छींके तो झगड़ा होता है। किसी किसी के मत में सामने की छींक धन नाश, निंदा, आत्मसम्मान में कमी एवं आत्मसम्मान में कमी और मनुष्य को अपयश का भागी बनाती है। पीठ के पीछे की छींक और बाईं ओर की छींक शुभ फल देती है। इसके फलस्वरूप धन, सुयश आदि की प्राप्ति हो सकती है। राज सम्मान, मान वृद्धि की संभावना भी बढ़ सकती है। चलते समय ऊंचाई पर छींक हो तो यानी तेजी से छींक हो तो विजय प्राप्त होती है। यदि एक साथ अनेक छींक हो तो उनका कोई फल नहीं होता। लेकिन कुछ विद्वानों के अनुसार, हमारे जो विद्वान हैं शकुन शास्त्र के, उन्होंने बताया है कि छींके आए तो शुभ शकुन होता है। एक साथ दो छींक शुभ फल देती है। कहा भी गया है कि एक नाक दो छींक, काम बने सब ठीक। किसी भी कार्य के लिए गमन करते समय छींके होने पर कार्य के बिगड़ने की आशंका रहती है। कोशिश करने पर यदि छींके न रुकें तो मनुष्य जिस काम के लिए जा रहा है उसमें विघ्न अवश्य आता है। यदि पहले कोई अपशगुन हुआ हो और बाद में पीठ पीछे ठीक छींक हुई हो तो शुभ समझी जाती है और अपशगुन का फल समाप्त हो जाता है। दोस्तों, अधिकांश कार्यों में छींक को अशुभ माना गया है, लेकिन शास्त्रानुसार विवाह, विद्यारंभ, दान, औषधि लेते समय, भोजन, आसन तथा शयन करते समय छींक का आना शकुन शास्त्र में शुभ माना गया है। आसने शयने दाने, भोजने भेषजय तथा। दोस्तों, आसन और बैठते समय और शयने, दान और भोजन करते समय, शयने मतलब सोते समय, और विद्या आरंभे विवाहे चो सप्त छिक्का सुखावह। दोस्तों, सर्दी जुकाम से होने वाली छींक, भय अथवा हंसी मजाक में निकली छींक, वृद्ध और बालक की छींक तथा हठ से छींकना विफल होता है। रोग या नाक में धूल या तिनका पड़ जाने से छींक आने का कोई फल या विफल नहीं होता है। शकुन के लिए वह छींक महत्वपूर्ण है जो अचानक और अकारण ही आ जाए। छींक आने पर अथवा किसी के द्वारा छींकने पर कुछ देर तक रुकने की भी आवश्यकता पड़ती है। कुछ देर रुकने के बाद ही आवश्यक कार्य और भगवान नारायण का स्मरण करके प्रारंभ करना चाहिए। यदि कहीं बाहर जाते समय छींक हो तो वापस लौटकर कुछ देर बैठकर, जल पीकर और भगवान का स्मरण करके ही बाहर जाना चाहिए। छींक के अशुभ फल खत्म हो जाते हैं। दोस्तों, और शांति के लिए छींक आने के बाद ओम शांति का उच्चारण करना चाहिए। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन अवश्य दबा दें, वीडियो को शेयर करना नहीं भूलें। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, हर हर महादेव।